أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون دین مرتضیٰ کے عنوان پر آپ یہ آخری تقریر ایک ایسے موقع پر سن رہے ہیں جبکہ میرے معالج نہیں چاہتے تھے کہ آج یہ تقریر میں کروں. توفیقات الہی پر بھروسہ کرتے ہوئے اور جن کی مداحی اور جن کے ذکر کی عزت حاصل ہے انہی کا نام لیتے ہوئے آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں. سب سے پہلے یہ کہ مسلسل 10 دن تک آپ کی توجہات اور آپ کی تمام تر عطوفتیں جو میری تقریروں کی طرف مائل رہیں میں ان کا صمیم دل سے شکر گزار ہوں. اور میرے وہ احباب جو بظاہر میرے لیے اجنبی ہیں, میرے وہ احباب جو ضروری نہیں کہ عقیدے میں میرے ہم خیال ہوں, انہوں نے بھی اپنی علم دوستی کا ثبوت دیا اور مسلسل تشریف فرما ہوتے رہے. تقریر خاتمے پہ جا رہی ہے, ایک مرتبہ نہیں میرے اس طویل قیام میں کراچی کے میں نے تقریباً ہر اہم تقریر میں یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ مقصد مجلس جارحیت نہیں ہے. مقصد مجلس یہ نہیں ہے کہ بولنے والا یا سننے والے ایگریسیو ہوں, یہ نہیں ہے. البتہ جس کی تعریف کی جاتی ہے اس کی تعریف کو سن کر ایک جوش کے عالم میں اگر نعرائے تحسین بصورت درود یا بصورت کسی
ایسے لفظ کے یا کسی ایسے جملے کے کہ جس سے خود مدد مانگی جاتی ہو اگر ادا ہو جائے تو اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ کہیں کسی مقام پر خدا نخواستہ ضرب لگانے کی کوشش کی یا کسی پر حملہ کرنے کی کوشش کی. آج نہیں, ہمیشہ کے لیے اس بات کا خیال رکھیے کہ اگر مسلسل درود پڑھا جائے یا مسلسل نعرہائے یا علی لگائے جائیں تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ بولنے والے نے کسی پر حملہ کیا یا سننے والوں نے کچھ اس طرح سے سمجھا. کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم کو خدا گواہ ہے آج تک مدح سے ہی فرصت نہیں ملی, مدح سے ہی فرصت نہیں ملی. اور پھر اسی دھن میں زندگی گزرتی ہے کہ جس قدر ہو سکے مدح کا حق ادا ہو جائے. مگر جیسا کہ میں ابن ابی الحدید کے قصیدے میں ایک شعر کی کل تشریح کر رہا تھا کہ ابن ابی الحدید کہتے ہیں کہ یا علی میں نے آپ میں ایک ایسی بزرگی دیکھی, ارا لک مجدن لیس یجلر حمده بمدح وکل الحمد بمدح مجلوب. میں نے آپ میں ایک ایسی بزرگی دیکھی کہ آپ کے علاوہ میں جس کسی کی تعریف کرتا ہوں تو ایک مرتبہ تعریف کروں تو اس کا حق ادا ہو جاتا ہے, وہ صفت ختم ہو جاتی ہے. جس بات کی تعریف کرتا ہوں وہ شے اپنی حقاصیت کو میری تعریف کے حوالے کر کے اپنی حقیقت کو کھو دیتی ہے, سوا آپ کے کہ تعریف پہ تعریف کیے جا رہا ہوں مگر وہ تعریف ختم ہی نہیں ہوتی اور صفت اپنے مقام پہ باقی ہے. یہ منزل فکر کی ہے اور ہم اپنے عقائد کی دھن میں تاریخی حقائق کا انکار نہیں کرتے ہیں. ہم اپنے عقائد کی دھن میں تاریخی حقائق کا انکار نہیں کرتے ہیں. تاریخ میں کچھ واقعات ہوئے وہ اپنی جگہ پر ہیں, اس کا انکار عقل مند آدمی نہیں کرتا. مگر تاریخ کی تعریف یہ ہے کہ تاریخ یہ بتلائے کہ ہوا کیا واقعہ, تاریخ یہ نہیں بتلاتی کہ حق کیا ہے. نعرہ سلوات, تاریخ تصرف پہ بحث کرتی ہے. جزاک اللہ. تاریخ تصرف پہ بحث کرتی ہے, تاریخ رائٹ پہ بحث نہیں کرتی. یہ ہے کیفیت. اس لیے ہم تاریخ کے منکر نہیں ہیں. اور اب رہا مسائل کو جس انداز میں پیش کیا گیا, میں نے جیسا کہ عرض کیا میری کوتاہیاں ہیں, میری بے بذاتی شامل حال ہے, کم استطاعت ہوں اس مسئلے میں کہ پوری طرح مسائل کو سمجھا نہ سکا. لیکن جو بھی ہو, جس طرح سے بھی ہو, حقائق اپنی جگہ پر ہیں اور عقیدے کی قوت آپ کو حاصل ہے. آپ مسلسل سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور مسلسل یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ سمجھایا جائے. اس لیے جس آیت پہ گفتگو ہو رہی تھی یا جس عنوان پہ گفتگو ہو رہی تھی دین مرتضیٰ, اس کے لیے یہ ارشاد ہوا تھا کہ ہم اسی سلسلے کو قیامت تک باقی رکھیں گے جو سلسلہ ہم نے روز اول قائم کیا تھا کہ زمین میں ہماری مرضی کا ایک نمائندہ ہو. یہ ہے آیت کا مفاد. ہم اس سلسلے کو آج ڈھونڈ رہے ہیں, تاریخ میں نہیں.
अगर मेरे इस जुमले को आप समझ गए तो मैंने अपनी सारी तकरीरों का खुलासा इस एक जुमले में पेश किया। वादा यह है कि जमीन में अल्लाह की मर्जी का एक नुमाइंदा हर हाल में रहेगा जैसा कि पहले था। हम उसी को आज ढूंढ रहे हैं, शायद शबे कदर में मिल जाए। आपने देखा शबे कदर से तो इनकार नहीं है, वो 19 को आए, 21 को आए, 23 को आए, 27 को आए, माह रमजान की शबे कदर से तो इनकार नहीं है। और फिर शबे कदर से इनकार नहीं है तो फिर नुजूल मलक से कब इनकार है? इसलिए कि सूरा मौजूद है, तनज्जुलुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, मलाइका रूहुल कुदस के साथ नाजिल होते हैं अम्र इलाही को लेकर। तो ये जो अम्र इलाही को लेकर मलाइका नाजिल होते हैं तो इरशाद हुआ कि अला मन यशा मिन इबादिही, सूरह तलाक, कि हम अपने बंदों में से जिस पर मुनासिब समझते हैं मलाइका को नाजिल करते हैं रूह कुदस के साथ। अपने बंदों में से, पहाड़ों पे नहीं, सहराओं पे नहीं, दरियाओं पे नहीं, मस्जिदों पर नहीं, खाने काबा की छत पे नहीं, किसी बंदे पर नाजिल करते हैं। तो होगा आज कायनात में कोई बंदा कहीं होगा, उसको मुमकिन है दुनिया अपनी जबान में कुतुब कहे, उसको मुमकिन है दुनिया अपनी जबान अक्ल में मरकज आलम कहे। मगर हमेशा याद रखिए, जिस शय के दर्जे करार पाते हैं वहां एक दर्जा तसव्वुर में ऐसा आता है कि इंतहा हो, जैसा शुजात के दर्जे हैं तो कोई ऐसा शुजा होगा फिर जिसका जवाब ना हो। अगर सकावत के दर्जे हैं तो ऐसा सकी होगा जिसका जवाब ना हो। अगर इबादत के दर्जे हैं तो फिर ऐसा भी कोई आबिद होगा कि जिसका जवाब ना हो। बिल्कुल उसी तरह, बिल्कुल उसी तरह अगर विलायत के दर्जे हैं, विलायत के माना कुर्ब, विलायत के माना नजदीकी, अगर विलायत के दर्जे तो एक ऐसा वली भी होगा जो हर आन जाते वाजिब से मुत्तसिल होगा, जो हर आन जाते तारीख यह फैसला नहीं कर सकती है, ना तारीख के हुदूद में है यह फैसला करना कि सिलसिले विलायत बाकी है या खत्म हुआ। तारीख कैसे यह बहस करेगी? इसलिए हम तारीख से इस मसले में मदद नहीं मांगते, बल्कि इस मसले को हम आयात कलाम पाक की रोशनी में देखते हैं कि क्या इस तरह से कोई अब्द कामिल मौजूद है कि नहीं। तो सूरह कदर ने, सूरह तलाक ने और दूसरे सूरों ने इस अमर को वाज़ह किया कि हम मलाइका को नाजिल करते हैं अपने उन बंदों पर जिनको हम पसंद करते हैं। वो बंदे हर दौर में हैं, कहां हैं नहीं मालूम, कहां है नहीं मालूम, और किसी ने आज तक दावा नहीं किया कि हम पे मलाइका आते हैं। किसी मुफ्ती ने नहीं कहा, किसी सूफी ने नहीं कहा, किसी हाफिज ने नहीं कहा, किसी कारी ने नहीं कहा, किसी अइम्मे मस्जिद में से किसी पेश नमाज ने नहीं कहा, किसी मुज्तहिद या किसी आलिम ने नहीं कहा कि मलाइक रूह के साथ शब कदर मुझ पर आते हैं, ये नहीं कहा। आते जरूर, इसलिए आना साबित है, आना साबित है, शख्स का नजर आना साबित नहीं है, नजर आना साबित नहीं है। तो इस सूरत में हम उस विलायत को ढूंढ रहे हैं जो हर दौर में हो और हक से मुत्तसिल हो, इसलिए कि वली सहारा है, वली सहारा है। वली जब सहारा बनता है तो बेसहारों को बेखौफ कर देता है। जो बेसहारा होते हैं उनको बेखौफ कर देता है, इसलिए कि इंसान की सारी तबाही की जिम्मेदारी खौफ पर है। जहां दिल में खौफ आया वहां रिश्ते हयात आहिस्ता आहिस्ता कटता चला,
दिल धड़कता चला, दिल कमजोर होता चला। इनफरादी तौर पे दिल कमजोर होते हैं, इज्तिमाई तौर पे कौमों के दिल कमजोर हो जाते हैं जब कोई अकलियत में रहने वाली कौम अक्सरियत वाली कौम से डर जाए। जैसा कि आज सारे आलम में फरियाद हो रही है कि इंसानों को खौफ से बचाओ। कल यही गुफ्तगू थी कि अगर खौफ से बचाना है तो अमन पैदा करो, और अमन की सूरत यह है कि कुरान कहता है कि जुल्म ना आने पाए, और जब जुल्म ना आने पाए तो पहले दिल में अमन हो, दिल को सुकून मिले। इंसान की फर्दी हस्ती, इंसान की इनफरादी हस्ती में अमन आ जाए तो फिर ये सारी चीजें हों। अगर ये बातें जहन में हैं तो फिर देखिए ये वो बंदे हैं कि जिनके मुतालिक ये कहा जाता है कि वाकई इनको सिवा अल्लाह के किसी का डर नहीं था। ये विलायत की वो मंजिल है कि अल्लज़ीना, ये वो लोग हैं कि जबकि लोगों ने उनसे कहा कि इन्नन्नास क़ालू लहुम, जबकि लोगों ने उनसे कहा, इंसानों ने जाके उनसे कहा कि इन्नन्नास क़द जमऊ लकुम, कि इंसान अब तुम्हारे गिर्द जमा होते जा रहे हैं, दुश्मनी के लिए जमा हो रहे हैं, तुम पर हमला करने के लिए जमा हो रहे हैं। तो एक अजीब लफ्ज, अजीब लफ्ज, उन्होंने कहा वक्त शौहुम, तुम उनसे डरो, फख्शौहुम, तुम उनसे डरो, लोग जमा हो रहे हैं। तो इनका यह आलम हुआ कि बजाय इसके डरते, ज़ादहुम ईमाना, उनके ईमान में और इजाफा हुआ। वकालू हसबुनल्लाह व निअमल वकील, जवाब में कहा अल्लाह हमारे लिए काफी है, उसी पर सहारा है। कालू, ये आले इमरान से पढ़ रहा हूं, कालू हसबुनल्लाह व निअमल वकील, उन्होंने कहा कि लोग जमा हो तो हो, हमको डरने की जरूरत नहीं है, अल्लाह हमारे लिए काफी है। तो जिनकी जिंदगी इस तरह से बेखौफ गुजरी हो और सिवा खुदा के खौफ के उनके दिलों में किसी का खौफ न रहा हो, उनका अंजाम भी यह होता है कि 21वीं रमजान की सुबह को दुनिया से जाते हुए अली ने सूरह अहज़ाब की तिलावत की। सूरह अहज़ाब वो सूरह है कि जिसमें खंदक का जिक्र है, जंगे खंदक का, जिसको आप सुन चुके हैं। सूरह अहज़ाब वो सूरह है जिसमें आए दुरूद है। सूरह अहज़ाब वो सूरह है जिसमें आए तथीर है। आपने इस सूरे को अपने वक्त शहादत पढ़ा और जब इस आयत पे पहुंचे, अली की आंखें बंद हो गईं। आयत ये थी, अल्लज़ीना युबल्लिगूना रिसालातिल्लाही यख्शौनहू वला यख्शौना अहदन लिल्लाह व कफा बिल्लाह हसीबा, जो अल्लाह की रिसालतों की तबलीग करते हैं वो सिवा अल्लाह के किसी से नहीं डरते। आखिरी जुमला था जो अली की जबान से निकला और इसके बाद आंखें बंद हो गईं। कुरान की आयत थी, ला यख्शौना अहदन इल्लल्लाह, अहदन ला यख्शौना अहदन इल्लल्लाह, वो सिवा अल्लाह के किसी से नहीं डरते। वो कफा बिल्लाह हसीबा, और खुदा बेहतरीन हिसाब लेने वाला है। तो वो बंदगान खुदा जो इंतहाई खौफ और दहशत जाहिरी के बावजूद सुकून की दुनिया बनकर नफ्स मुतमईन्ना बन जाते हैं, वो हमेशा याद रखने के काबिल होते हैं। और जब हम परेशान होते हैं तो उन्हीं से मदद लेते हैं, उन्हीं से मदद मांगते हैं। अब मसला यह है कि उनसे मदद मांगना जायज है या नाजायज है, इस मसले पे हम बहस नहीं करना चाहते। यह मसला तारीख का नहीं है, अकीदे का है। यह मसला हिस्ट्री का नहीं है, यह मसला फेथ है। जहां फेथ के मुताल्लिक इमैनुअल कांट को यह कहना पड़ा कि आई हैव फाउंड इट नेसेसरी टू डिनाई नॉलेज इन ऑर्डर टू मेक रूम फॉर फेथ,
मुझे जरूरी मालूम होता है कि मैं इल्म का इनकार कर दूं ताकि अकीदे को जगह मिले। इतना काबिल आदमी कहता है मैं इल्म का इनकार कर देता हूं इसलिए कि अकीदे को जगह मिले, मगर अल्लाह का शुक्र है कि आप जिस दीन इस्लाम पे और दीन हक पे और दीन अक्ल और मोहब्बत पे जा रहे हैं वहां अकीदा इल्म है, इल्म अकीदा है। इल्म, इल्म अकीदा है और अकीदा अपने इल्म पर एक वली को चाहता है, हमेशा एक वली को चाहता है, एक सहारे को चाहता है। अगर हकीकी वली ना मिले तो आरेजी औलिया मिल जाएंगे, बाप वली, मरने वाले बाप के बाद चचा वली, कोई और वली, फिर हुकूमत वली, कोई आदमी सरपरस्त बन जाएगा, कोई सहारा बन जाएगा अगर हकीकी वली से नजर हट जाए। इसलिए दुनिया, सारी दुनिया को वली की तलाश है, इसलिए कि वली होता ही वो है जो मकाम में क़ुर्ब हक में रहे, और ज़ात हक ऐन इल्म है, इसलिए वली जाहिल नहीं होता। आपने कई मरतबा मेरी जबान से सुना होगा इन्नल्लाहा ला यत्तखिज़ु जाहिलन वलिया, खुदा जाहिल को वली नहीं बनाता। जहां जहालत है वहां विलायत नहीं है, विलायत इल्म है। तो अब वो विलायत जहां जहां जिस जिस दिल पे तजल्ली करे वहां इल्म आता है, और वो इल्म ईमान बनता है, अकीदा बनता है। इसलिए अकीदा इल्म है, इल्म ही अकीदा है। और इस इल्म के साथ, इस इल्म के साथ कि ये दुनिया की वजाहतें आनी व फानी हैं, ये दुनिया की हुकूमतें जाहिरी हैं, गैर जावेदानी हैं। कहीं भी कोई तारीख बता दीजिए कि नस्लन बादा नस्लिन गुज़िश्ता 1400 बरस में किसी के पास हुकूमत रही हो, कहीं कोई 100 बरस पे रुका, कोई 200 बरस पे रुका, कोई 300 बरस पे रुका, कोई ना कोई नस्ल आप मुझे ऐसी बताएं कि जहां सिलसिला चला हो। कोई नस्ल आज तक हमारे जहन में नहीं आई, कोई कबीला जहन में ऐसा नहीं आया जहां हुकूमत इस तरह से की गई हो। देखिए ये हुकूमत ही की निशानी है, सिक्का बेहतरीन अलामत है, लश्कर बेहतरीन अलामत है, बैतुल माल का होना बेहतरीन अलामत है। मगर आपने ये देखा कि सारी दुनिया में, सारी दुनिया में मुहर्रम का चांद देखते ही जूक जूक चाहने वालों का इसी तरह से जमा होना, जहां जहां चाहने वाले हैं, तो मतलब ये वो लोग जमा हो रहे हैं जिनके दिलों पर हुकूमत है, जो किसी की हुकूमत से वाबस्ता है, और वो हुकूमत बराबर जारी है, बराबर जारी है। मैं फिर एक मरतबा अर्ज करूं कि अगर हम थोड़ी देर के लिए ये फर्ज करें, थोड़ी देर के लिए अगर ये फर्ज करें कि एक खास फिरके की हद तक महदूद है, तो मैं ये पूछता हूं कि क्या आलम इस्लाम, आलम इस्लाम हुसैन इब्ने अली के उस असर और नुफूस का मुनकिर हो जाएगा जो आज तक मुसलमानों के दिल और दिमाग पर बाकी है? नहीं, मुनकिर नहीं होगा, चाहने वाले मुनकिर नहीं होंगे। मैं फिका पे नहीं बहस कर रहा हूं, मैं फिका पे नहीं बहस कर रहा हूं कि यह हनफी फिका है या शाफी फिका है या हम्बली फिका है या जाफरी फिका है। मैं इस तरह से नहीं बहस कर रहा हूं कि आप ये समझे कि किसी खास फिरके की तरफ इशारा है, मालिकी, शाफी, हम्बली, जाफरी, नहीं। मैं गुफ्तगू कर रहा हूं उस मोहब्बत से जो फिका के ताबे नहीं है। वो मोहब्बत फिका से बुलंद है, बाला है। इसलिए मुसलमान किसी फिका से दिलचस्पी रखता हो, किसी फिका से दिलचस्पी रखता हो। इकबाल ने मरते वक्त वसीयत नामा लिखा था कि मेरे बच्चों से कह देना कि मैं या मेरी इमलाक जो तकसीम हो तो मैं चाहता हूं कि वो हनफी फिका से हो, मगर सारे रुमूज़ खुदी वो बेखुदी में
और ज़र्बे कलीम में और जहां जहां उनको मौका मिला, इकबाल ने सिर्फ एक की तारीफ की है और उसको मर्द मोमिन की सूरत में पेश किया है। और वहां से फुर्सत मिली तो फिर शहीद की बारगाह में उन्होंने अपनी जबीन को रखा है और बे अख्तियार कहा है कि हजार खैबरो सद गुना अजदरा स्तिंजा। अभी हजार खैबर बाकी हैं, अभी तो सदहा सांप पल रहे हैं, अजदर पल रहे हैं। हजार खैबरो सद गुना अजदरा स्तिंजा, नहर के नाने जमी खुर्द हैदरी दानत। आज हर जौ की रोटी खाने वाला हैदर नहीं है, आज हर जौ की रोटी खाने वाला हैदर नहीं है, उनको हैदरी की जरूरत है। और इसी वास्ते आपने देखा होगा कि फिका कुछ और सही मगर जज्ब दिल का कहीं और लिए जा रहा है, जज्ब दिल का कहीं और लिए जा रहा है। तो अजीजाने ग्रामी एक अजीब मंजिल है और वो मंजिल यह है कि अगर खुदावंद अली आला ये तय कर लेता कि रसूल को एक बेटा अता हो तो यकीनन वो बेटा अता होता, और अगर वो बेटा हुकूमत के मसनद पर आता तो बेहतरीन हुकूमत करता, अगरचे नबूवत खत्म हो जाती मगर मुमकिन है कि सिलसिला विसायत में आता, और बेटे के बाद फिर बेटा होता वो भी अच्छी हुकूमत करता और वो भी खत्म हो जाती हुकूमत। तो फिर अब ये गुफ्तगू तारीख की खिदमत बन जाती कि कौन कब आया, कब तक हुकूमत की, कैसी हुकूमत की, एडमिनिस्ट्रेशन क्या था। मगर जाते वाजिब ये चाहती थी कि गुफ्तगू हुकूमतों से न हो बल्कि पैगाम हक दर्द की मौजों पर जाए। इसलिए उस माहौल की तख्लीक जरूरी थी कि जिस माहौल में करबला वाक़ हो, जिस माहौल में जहरा है, जिस माहौल में अली शहीद हो, जिस माहौल में हसन जाम जहर पिए। इसलिए कि तारीख के हुदूद यही है कि अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन था मगर यहां से एक मर्तबा दिल पुकारता है कि हम मजलूमियत को देख रहे हैं, हम मजलूम का साथ देंगे, हम मजलूम का जिक्र करेंगे, कयामत तक मजलूम का जिक्र होता रहेगा। तो आपने देखा यही वो मंजिल है कि जिसने मकाम खातमियत को इतनी अहमियत दे दी। इसी वास्ते शाह अब्दुल अजीज देहलवी को लिखना पड़ा कि नबूवत की खातमियत के लिए लाजिम था कि शहादत वाके हो, मगर पैगंबर को फुर्सत न थी, मोहलत न थी, इसलिए अपने नवासों को शहादत के लिए चुन लिया। एक को शहादत सिर्री के लिए, एक को शहादत जहरी के लिए। और जब इन नवासों को चुन लिया तो फिर ये बच्चे शहादत की मंजिल पर फाइज होकर इस काबिल बने कि नाना के लिए ताज शफाअत को सजा दे। मैं चंद हकायक को पेश कर रहा था बशर्ते के ये बातें याद रह जाए। खौफ के बाद अमन लाजिम है, अमन दिल को हर तरह के खौफ से, हर तरह की बेचैनी से दूर रखता है। अमन उसी वक्त मुमकिन है जब दिल एक का हो जाए, अमन उसी वक्त मुमकिन है जबकि दिल के लिए सिमत एक हो, हर तरफ ना रहे, परेशान खातर ना हो, हैरान ना हो। कहां है दिल को अमन अगर दिमाग हर बात के लिए उलझा हुआ हो। इसलिए एक की मोहब्बत लाजिम है, एक घराने से जज्ब लाजिम है, एक घराने से रब्त लाजिम है। और वो घराना आज भी आपके लिए मरकज जज्ब मोहब्बत बना हुआ है। गुफ्तगू इस नहज से इसलिए जारी है कि हम आज यही चाहते थे कि अपनी तमहीद में
इस मसाले को वाज़ह कर, इस मसाले को साफ कर कि काम वली का यह है कि खौफ को दिल से हटा दे, वो खैबर में हटाए, खंदक में हटाए, शब हिजरत खौफ को दूर करे या करबला में आके खौफ को दूर करे। नहीं, काम वली का यह है कि मरते वक्त अपने वरसा से यह कह के मर जाए कि मेरा काम था करबला तक आना, अब तुम्हारा काम है कि काफिले को शाम तक ले जाओ, ताकि सल्तनत का, ममलिकत का, इख्तदार का, लश्करों का खौफ दिल से हट जाए कि यूं जाते इस तरह से आगे बढ़ते। अजीजों, चूंकि आज आखिरी तकरीर है और जाहिर है कि हम अपनी गुज़िश्ता 9 तकरीरों में हमेशा इस बात का लिहाज करते रहे कि आपको जहमत ना हो, इसलिए कोशिश यही थी कि जब हम खात्मे पे आते तो 1-2-4 जुमले कह के तकरीर खत्म कर देते, ताकि आप ये समझें कि आज आखिरी तकरीर है और जाहिर है कि हम अपनी गुज़िश्ता 9 तकरीरों में हमेशा इस बात का लिहाज करते रहे कि आपको जहमत ना हो, इसलिए कोशिश यही थी कि जब हम खात्मे पे आते तो 1-2-4 जुमले कह के तकरीर खत्म कर देते, ताकि आप ये समझें कि किसी एक खास दिन पर अब यह सारी तफसील को उठा कर रखा गया है कि जिस दिन आपको ज्यादा जहमत दी जाएगी, यानी आज हम चाहते हैं कि आप जैसे कि गुज़िश्ता 9 दिन तक फजाइल सुनते रहे, आज आप मसाइब सुन। मैं ये तो नहीं कहता कि किसी मेरे भाई को यह फिक्र हो कि हम तो उसी अंदाज में आपको सुनने के लिए आए थे, लेकिन शायद नासाजी मिजाज की वजह से यह रुख अख्तियार किया गया। नहीं, खुदा की कसम, मुझे नासाजी मिजाज की परवाह नहीं है। मुझे जिस बात की फिक्र है वो ये है कि गुर्रे सफर की रात है और दरबार में दाखिला है अहले हरम। कयामत है अजीज, सब जमा हैं, दूर दूर से लोग आए हुए हैं, बहनें, बेटियां, जवान, बूढ़े, बच्चे, सब जमा हैं। अजीजों, कहीं तारीख नबुव्वत में यह सुना है कि किसी नबी के अहले बैत को असीर किया गया हो? कहीं तारीख इंसानियत में यह सुना है कि किसी के घर वालों को यूं दरबदर फिराया हो? कोई मकसद नहीं मालूम होता, कोई मकसद नहीं मालूम होता। भाई, जिनको कत्ल होना था कत्ल हो गए, कैद करते वही कैद करते। ये दयार बदयार फिराने से मकसद क्या है? अल्लाह, सैदानिया दरबार के दरवाजे पे पहुंच गए। क्या दिल पे गुजरी होगी शहजादियों के जब मदीने से निकलते हुए सफर की याद आई हो? अब जब शहजादियों ने याद किया हो कि जब हमारा सफर शुरू हुआ था तो किस तरह अब्बास ने जानू को खम किया था, हुसैन ने बाजू को थामा था, अली अकबर ने पर्दे को उठाया था महफिल का, और अली की नवासी, अली की बेटी मोहम्मद की नवासी सवार हुई थी। क्या याद नहीं आई होंगी ये बात? मगर हाँ, दरबार पे
दरबार के दरवाजे पर काफिला पहुंचा और यकीनन दिलों ने आवाज दी होगी, यकीनन बेवारिसों ने अपने अपने वारिसों को पुकारा होगा, अली अकबर आओ उम्मे लैला जा रही है दरबार, कासिम आओ उम्मे फरवा जा रही है दरबार, अब्बास आओ आओ अब्बास फातिमा की बेटियों को दे। आहिस्ता आहिस्ता आप भी मातम करते चले। आबिद बीमार से किसी ने पूछा, फरजंद रसूल कहां मुसीबत ज़ियाद गुजरे? आपने कहीं का नाम नहीं लिया, किसी मकाम का नाम नहीं, बार बार कहा शाम, और जब उसने कहा क्यों फरजंद रसूल, तो फरमाया उकादु जलीलन फी दमिश्क कानन मिन अलमंज अब्द गाब अनहु नसीर, हमको इस तरह असीर करके लेकर गए शाम, जैसे हबश के गुलामों को और कनीजों को कैद किया जाता। सवारियां चली, हुक्म इमाम होगा, यकीनन हुक्म इमाम होगा कि ज़ैनब इस दरबार में जाना ही है। ज़ैनब आलम इस्लाम के खौफ को दूर करना है, ज़ैनब भी खुतबा भी पढ़ना है और दुनिया को बतलाना है कि तुम्हारा मकसद क्या है, तुम्हारे भाई का मकसद। आबिद बीमार बयान करते हैं कि हम दरवाजे से चले, कल का जुमला याद है, अतौना बेहिबाल वो रबकूना मिसल लगनामी, कुछ रस्सियां लाई गई और हमको जानवरों की तरह से पालन। ये है मोहम्मद का घराना, ये है मोहम्मद का घराना, जहमतें उठाए तो ये घराना, मुसीबतें उठाए तो ये घराना, फाका करे तो ये घराना, आफतें झेले तो ये घराना, और हुकूमतें जाए तो किसी और की नस्ल में। मगर इस घराने ने साबित कर दिया कि जिसको तुम हुकूमत समझते हो वो हुकूमत नहीं है। वो अभी खुतबे में आपको पता चलेगा। इमाम फरमाते हैं कि इस दरबार के 7 दरवाजे थे, एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक दोनों तरफ दरुखा फौजें खड़ी हुई थी, 500 सिपाही अजमत जलाल शहनशाहियत की निशानी बने हुए मुसल्लह खड़े हुए थे। हमारा काफिला इस तरह से आगे बढ़ा कि मैं देख रहा था कि मेरी फूफी बार बार कहती थी, न घबराना ज़ैनब चल रही है, न घबराना मैं साथ हूं, आओ उम्मे कुलसूम आओ, आओ सकीना बीबी मैं संभालू, रुकैया आओ। पहले दरवाजे को तय किया, दूसरे दरवाजे को तय किया, तीसरे दरवाजे को तय किया। ये इमाम के जुमले हैं। इमाम फरमाते हैं कि अजीब आलम यह था कि अगर एक बीबी बैठती तो पूरा काफिला रुक जाता, इसलिए कि एक बीबी को दूसरे बीबी के साथ कस के बांधा था। जब 7वें दरवाजे पर पहुंचे और हाजिब ने पर्दा उठाया और दूर से दरबार नजर पड़ा, मैंने देखा फूफी अम्मा कमर थाम के बैठ गई। फूफी अम्मा कमर
पर थामे बैठ, मैं जंजीरों को थामे हुए आगे बढ़ गया। मैंने हाथ जोड़ के कहा भी अम्मा चलती नहीं, तो रो के फरमाया बेटा 21वीं रमजान को जब बाबा दुनिया से जा रहे हैं तो आखिरी मर्तबा मुझे नजदीक बुलाया और मेरे कान में मुझसे ये कहा कि ज़ैनब शाम के दरबार में जाना लाजिम है, बेटी घबराना नहीं। तो मैंने अर्ज किया बाबा नामहरमों का दरबार होगा ना, तो एक मर्तबा का ज़ैनब घबराना नहीं, मैं रहूंगा सर। घबराना नहीं बेटा, जरा बाबा को तो पुकार लूं। और एक मर्तबा नजब की तरफ रुक गया का, आओ बाबा जाए लगता है। दरबार और ज़ैनब, दरबार और ज़ैनब, अगर ये तारीख है, अगर इसको वाकया है कि मुस्लिम मुअर्रिकीन ने लिखा है, तो मालूम नहीं कयामत के दिन जब मोहम्मद अरबी खड़े हो तो दुनिया क्या जवाब देगी कि या रसूल अल्लाह आपकी नवासी को दरबार मिला। परेशान न हो, आप हैरान न हो, मेरे सुनने वाले न घबराए। मैंने आज की तकरीर का सारा वक्त इसीलिए रखा है, इसीलिए रखा है कि जो गुजर जाए। मैंने फजाइल आज अमदन नहीं पढ़े, मैंने फजाइल आज अमदन नहीं पढ़े, इसलिए कि मेरे पास दो दिनों की बड़ी अहमियत है, या 10वीं मुहर्रम की या सफर की। उस दिन हुसैन खत हुए, इस दिन ज़ैनब दरबार में। शहजादी उठी, काफिले को लेके चली और उधर ज़ुहर इब्ने क़ैस ने, तफसील सुनते जाइए, उधर ज़ुहर इब्ने क़ैस ने सिपर में रख के सारे हुसैन पेश किए। कामीर मुबारक हो, मोहम्मद का नवासा कत्ल कर दिया गया, कत्ल कर दिया, और असीर आ गए, और असीर आ गए। जैसे ही जंजीरों की झनकार की आवाज और या अली की आवाज, दरबार वाले कुर्सियों से उठ उठ के देख रहे, कोई गम न दे वादे वाले। जैसे ही दरबार वालों ने देखना शुरू किया, अली की बेटी बैठ गई, बैठ गई, कनीजों ने हल्का कर लिया, कनीजों ने हल्का कर लिया, और एक ने दूसरे को देखा, दूसरे ने तीसरे को देखा, कनीजों ने जलाल के आलम में दरबार वालों को देखा और कहा शर्म नहीं आती, गर्दनों को नीचे करो, शर्म नहीं आती।
उसके बाद भाई वहां से हट जाए, वो कैमरा लेकर हट जाए जो साहब, या मैं मेंबर से उतर जाऊं। कनीनों को जला लाया, यजीद मुतवज्जे हुआ और कहा ज़ोर इब्न क़ैस मन हाज़िल मुतकब्बिरा, ज़ोर इब्न क़ैस ये मग़रूर औरत कौन है, मन हाज़िल मुतकब्बिरा ये मग़रूर औरत कौन। एक मरतबा ज़ोर इब्न क़ैस तो चुप हुआ, मगर कनीना के हलके में से आवाज आई, उससे क्या पूछता है मुझसे पूछ। अब दरबार में एक वहशत सी तारी हुई, एक वहशत सी तारी हुई और बेख्तियार बेख्तियार एक बीबी की जबान से निकला, कुंभे की रोने वाली हूं, मोहम्मद की बड़ी नवासी हूं, ज़ैनब मेरा नाम है, भाई को रो के आई हूं, क्या पूछना चाहता है। यजीद अब चुप हुआ, नाम पूछ के शर्मिंदा हुआ, इसलिए कि जब एक मर्तबा शहजादी ने ऐलान किया कि मैं मोहम्मद की नवासी हूं, तो वहां अबू बुरैदा असलमी रसूल का एक पुराना सहाबी भी बैठा हुआ था। जैसे ही आवाज कान में आई, उसने खड़े होकर कहा, अहले दरबार आज मालूम हुआ, अरे ये तो फातिमा की बेटी है। दरबार में रोने का गोल शुरू हुआ, यजीद बातों में मशगूल हुआ, ज़ोहर इब्न क़ैस से पूछता चला, बड़ी मुकावेमत की लश्कर वालों ने। उसने कहा, अमीर गजब की मुकावेमत थी, गजब की लड़ाई थी, बनी हाशिम ने कयामत की जंग की। यजीद तुझे कुछ खबर है, तेरी फौज का एक बहुत बड़ा हिस्सा मारा गया, कुछ ही आदमी आए हैं बच के। और फिर यजीद क्या कहना अब्बास की लड़ाई, यजीद क्या कहना अली अकबर की लड़ाई, यजीद क्या कहने फिर हुसैन की जंग, और उसके बाद अब सरहाए शहदा पेश हुए, ये अब्बास का सर, ये अली अकबर का सर, ये कासिम इब्ने हसन का सर। मगर जब एक सर पेश हुआ तो यजीद भी घबरा गया। का इतना छोटा बच्चा, क्या कह रहा होगा दिल उम्मे रबाब का, कहां यजीद, हुसैन लेकर आए थे, इस बच्चे को भी तीर मारा गया, और उसके बाद जब पूरा जायजा लिया जा चुका,
तो अब यजीद ने अहले दरबार को देखो, जिनकी मादरी जबान अरबी थी, उनको देखकर आले इमरान की आयत तिलावत की और कहा कुल अल्लाहुम्मा मालिक अल मुल्क तूति अल मुल्क मन तशा وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے جس سے چاہتا ہے ملک لے لیتا ہے جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے یعنی اہل دربار کو یہ بتلانا چاہتا ہے کہ خدا نے حسین سے ملک لیا اور خدا نے مجھ کو ملک دیا مگر پہلے ہی جملے میں غلطی تھی جس کو وہ ملک کہہ رہا تھا بظاہر وہ تو اس کے باپ کے پاس تھا وہاں سے بیٹے کے پاس منتقل ہوا نہ حسین کے پاس ملک گیا نہ حسین کے پاس سے ملک نکلا اس آیت کے پڑھنے کا محل کون سا تھا کہ تنزع الملک ممن تشاء جس سے چاہتا ہے ملک کو چھین لیتا ہے کوئی حق نہیں تھا اس کو اس آیت کو پڑھنے کا مگر آیت پڑھی گئی تو آیت پڑھنے کے معنی یہ تھی کہ وہ آیت کا مذاق کر رہا تھا وہ آیت کو جھٹلا رہا تھا کوئی ہے مرضی الہی کی نمائندہ کوئی ہے ولیت اللہ الکبریٰ کوئی ہے امامت کی طرف سے اجازت یافتہ جو شاہی کو جواب دے جو ملوکیت کو جواب دے کہ ایک مرتبہ شہزادیوں میں سے آواز آئی مہلن مہلا ولا تبش جہلا رک جا جہالت کی باتیں نہ کر علی کی بیٹی کا خطبہ شروع اس بی بی کا خطبہ شروع جس کا بھرا گھر کربلا میں یہ حق کائنات میں صرف زینب ہی کو پہنچتا ہے یہ ستم دیدہ زینب یوں خطبہ انشاء فرمائے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتی ہوں نام سے اللہ کے جو رحمان الرحیم الحمدللہ رب العالمین ساری تعریف عالمین کے رب کے لیے میں ستم دیدہ سہی مگر تعریف تیرے لیے میرا گھر تباہ سہی مگر حمد تیرے ہی لیے میرا خاندان کشتہ راہ وفا سہی مگر بندگی تیرے ہی لیے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی جدی سید المرسلین اور درود و سلام میرے نانا سید المرسلین اب دربار والوں نے پہچان لیا کہ اب تک جس بات کو چھپایا جا رہا تھا اب وہ بات آشکار ہو گئی اب ہر طرف سرگوشیاں شروع ہو گئی ہر طرف اشارے شروع ہو گئے سفیر روم بھی موجود ہے راس الجالوت یہودیوں کا عالم بھی موجود ہے نصرانیوں کا عالم بھی موجود ہے علماء بھی موجود ہیں احبار بھی موجود ہیں اراکین دولت بھی موجود ہیں کہ ایسے میں آواز دی والصلاة والسلام علی جد سید المرسلین ثم کانا اب اس کے بعد فوراً آیت کو پڑھا سورہ روم سے ثم کانا عاقبت الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون ہاں برا انجام ہے ان لوگوں کا جو اللہ کی آیتوں کی تکذیب کریں اور جو اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑائیں ایک جابر بادشاہ کے مقابل میں
एक सितम दीदा सैदानी कुरान मजीद की तिलावत कर रही है। बुरा अंजाम है उनका जो आयतों की तकजीब करे और आयतों का मजाक उड़ाए। قول الله عز وجل क्यों यज़ीद, तूने अल्लाह के कौल को भुला दिया? अब देखिए कौल इलाही उसी आले इमरान से आयत को लिया जिस आले इमरान से वो आयत पढ़ रहा था कि एक मरतबा कहा कि अल्लाह का ये कौल है कि लाओ यहसबन अल्लज़ीन कफरु अन्नमा नुम्ली लहुम खैरुन लिअन्फुसहिम इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़दादू इस्मा वलहुम अज़ाबुम मुहीन। काफिर ये गुमान न कर ले कि हमने जो उनको मोहलत दी है वो इसलिए मोहलत दी है कि उनका कारनामा हमको पसंद आया है। नहीं, हमने उनको इसलिए मोहलत दी है कि वो गुनाह पर गुनाह करते जाएं ताकि अजाब पे अजाब ज्यादा होता जाए। देखा आपने, शहजादी ने खुतबे के साथ ही दो आयतों को पढ़ा। ये घर वो है जहां वही आती थी। इस घर के अलावा किसी को हक नहीं है आयतों को पढ़ने का। और उसके बाद एक मरतबा इरशाद फरमाया कि यजीद, क्या तू ये गुमान करता है कि ये मुल्क है, ये मोहलत है? कुछ देर रुक जा, कुछ देर ठहर जा, जहालत की बातें ना कर। अज़ननता या यजीद हीन अक़स्त अलैना अक़्तौर अल-अर्ज आफ़ाक़ अस-समा النساق كما تساق الاسرى। क्या तू ये समझ गया यजीद के चूंकि तेरी हुकूमत है, तेरा इक्तदार है और हमारे लिए कोई राह नहीं है, इसलिए हमको दरबदर फिरा के, हमको शहर ब शहर फिरा के तू अपने जबरूत का ऐलान करेगा, तू अपनी ताकत का ऐलान करेगा? यह गलत है। हाँ यजीद, ऐसा हुआ कि हम शहर ब शहर फिर आएंगे, हमको लोगों ने देखा, हमारे सरों पे चादरें नहीं थी। यह सच है। मगर अजीब बात यह है कि कैफा युर्तजाव मिन इब्ने मन लफज फू अकबादल अतिया। हमको और क्या तवक्को हो सकती थी उसकी औलाद से जिसकी मां ने हमारे बुजुर्गों का कलेजा दबाया। खुतबा तुतंजी, खुतबा शकशकिया के बाद यह खुतबा बतला रहा है कि क्या कुव्वत जनाब ज़ैनब इस्तेमाल फरमा रहे हैं। हमको और क्या तवक्को हो सकती थी उसकी औलाद से जिसके बुजुर्गों ने हमारे बुजुर्गों का कलेजा चबाया। वो नबता लहमहु मिन दिमाई सौदा, और जिनका गोश्त पोस्त उगा है शहीदों के लहू को पी के। और क्या तवक्को कर सकते, और क्यों जल्दी न करता तू हमारी शहादत? इसलिए कि तेरी निगाह है बोझ और तेरी निगाह है अदावत तो हमारे घराने पर लगी हुई थी। हाँ यजीद, हुकूमत का तुझको दावा है। अमीन अल अदल यबना तुलका, अरे आजाद करता है रसूल की औलाद, ये तेरा अदल है? देखा आपने, अब तारीख पर गुफ्तगू की, फतेह मक्का के वक्त जब अबू सुफियान आके कदमों पर गिरा है और ये समझ के कदमों पर गिरा है कि अब कत्ल कर दिया जाएगा, तो पैगंबर ने कहा जा, मैंने तुझको आजाद किया, फज़हबू अंतुम तुलका, चले जाओ, तुम आजाद कर दे रसूल हो। मोहम्मद की वो बातें नवासी को याद है। अमिन अल अदल यबना तुलका, अरे आजाद कर दे रसूल की औलाद, ये तेरा अदल है। तकदीरों का हराइरों व इमाउत व सूकत व बना तो रसूल अल्लाह सबाया, तेरी बानियां, तेरी कनीजें, तेरी लौंडियां तो पर्दे के पीछे बैठे और मोहम्मद की नवासियां तेरे सामने दरबार में किए। अमिन अल अदल यबना तुलका, देखिए खुतबे का जोर देखिए, वसयअलमु मन सवलका व मक्कन्नाका अला रिकाबिल मुस्लिमीन फअय्युकुम अय्युकुम अगलब जुंदा। वो करीब है, वो जान लेगा
अब वो जान लेगा जिसने तेरे लिए ये ममलिकत मुस्तहकम की, अब वो जान लेगा जिसने तुझको मुसलमानों की गर्दनों का कब्जा दिलाया। जिसने तुझको मुसलमानों की गर्दनों पर मुसल्लत करवा दिया वो जानेगा कि किसका लश्कर कमजोर पड़ गया। अब मालूम कर लेगा अय्युकुम अज़अफ़ जुंदा, किसका लश्कर कमजोर पड़ गया। आपने देखा एक बेकस सैदानी खुतबा दे रही है और शहजादी जान रही है अब कयामत तक लश्कर मेरा है यजीद का नहीं है, अब लश्कर आले मोहम्मद का है। अय्युकुम अज़अफ़ जुंदा, अब मालूम हो जाएगा उसको कि कमजोर पड़ गया किसका लश्कर। और हां हां यजीद, मैं देख रही हूं कि तू मेरे खुतबे को रोकना चाहता है, तू मेरे खुतबे को रोकना चाहता है, तू किसी और काम में मसरूफ है। हां हां, अब जितनी तुझ में हिम्मत है सितम और कर ले, इसलिए कि जब खुतबे का जोश हो गया, जब खुतबे में जोश आया तो उसने बेअदबी शुरू की सरे अकदस से, बहन को जलाल आया। कहा यजीद, भाई के सर पे छड़ी रख के बहन को डराता है, बहन को डराता है, और ये कह के एक मतलब दामन को फैलाया और आवाज दी अल्लाहुम्मा खुद हकना, परवरदिगार तू हमारी फरियाद को पहुंच। उसके बाद कहा सुन ले, डरा नहीं हमको मुसलमान, मेरे सारे भाई खुतबे को सुन रहे हैं, इस हिस्से को महफूज कर ले। कहा यजीद, फवल्लज़ी शर्रफना बिन्नबुव्वति वल किताबी वस्सआदति वल इंतकाबी, उसकी कसम जिसने हमारे घराने में नबूवत दी, उसकी कसम जिसने हमको किताब से सरफराज किया, उसकी कसम खा के कह रही हूं, फवल्लज़ी शर्रफना बिन्नबुव्वति वल किताबी वस्सआदति वल इंतकाबी ला तबलुगु गायतना, तू हमारे मकसद को ना पा सका, ला तमहू ज़िक्रना, अब तू हमारे जिक्र को मिटा नहीं सकेगा, वला तद्रुकु अमदना, तू ये न बतला सकेगा कि आले मोहम्मद किस गरज के लिए ये कुर्बानी दे रहे थे, तू हमारे मकसद को पा नहीं सकता। ला तमहु ज़िक्रना वला तबलगु गायता वला तद्रुकु अमदना। और हां यजीद, ये बेकस की बात याद रख ले, इन्ना अय्यामों का इल्ला अददू व जमों का इल्ला बददू व रायों का इल्ला फलदू, अब तेरी राय में फुतूर आ चुका, अब तेरे दिन गिनती के रह गए, अब तेरा मजमा मुंतशिर होने वाला है। एक अजीब गुफ्तगू थी, आप मेरी आने वाली तकरीरों में सुनेंगे, शहजादी ज़ैनब की पेशीन गोई कुछ दिनों में दो चार दिन में पूरी हो गई। मैं क्या करूं, मैं अपनी तकरीर से हटना नहीं चाहता, सिर्फ इशारा करूं, दो चार दिन में एक बच्ची का कैद खाने में मरना ही था। के तलवारें खींच खींच के अराकीन दौलत शाम आ गए, अब तेरी राय में फुतूर आ चुका, अब तेरे दिन गिनती के रह गए। यजीद, अस्अलुल्लाह, मैं दुआ करती हूं अल्लाह से कि जिस तरह से हमको सआदत और शहादत नसीब हुई उसी तरह से हमको विरासत अर्जी भी नसीब हो, उसी तरह से हमको खिलाफत अर्जी भी मिले, और वह खिलाफत अर्जी है जिस तरह से हमको शहादत अता हुई उसी तरह से हम उसकी बंदगी में कामयाब रहे, और उसके बाद
जिस मंजिल पर लाके खुदबे को खत्म किया वो वही टुकड़ा था, वो वही टुकड़ा था जो कुरान मजीद की आयत मैंने तिलावत की, इरशाद फरमाया हज़बन अल्लाह व नियमल वकील। जब लोग डराते हैं आकर कि तुम पर बहुत लोग चढ़ाई के लिए आ रहे हैं, मजमा आया हुआ है, ज़ादहुम ईमाना, उनके ईमान में इजाफा होता है, वो कालू हज़बन अल्लाह व नियमल वकील, वो कहते हैं अल्लाह हमारे लिए काफी है, वही हमारा सहारा है। शहजादी ज़ैनब का खुतबा इस आयत पे खत्म हुआ। फिर आले इमरान की आयत थी हज़बन अल्लाह व नियमल वकील। इमाम सादिक फरमाते हैं जब कभी मुसीबत में रहो तो बराबर इस आयत का विर्द करते रहना, हज़बन अल्लाह व नियमल वकील, हज़बन अल्लाह व नियमल वकील। शहजादी ज़ैनब ने इस आयत को अपने खुतबे के आखिर में सर्फ किया। खुतबा खत्म हुआ, दरबार में सन्नाटा छाया। खुतबा खत्म हुआ, दरबार में सन्नाटा छाया, और एक मर्तबा यजीद के पीछे जो पर्दा बंधा हुआ उस पर्दे को उलट के उसकी एक कनीज निकल आई। उसने कहा यजीद ये आवाज तो मेरी शहजादी की है, यह आवाज तो मेरी शहजादी की, ये तो फातिमा की बेटी की आवाज, मैं कितने दिनों के बाद इस आवाज को सुन रही हूं। उसने खड़े होकर कहा तुझे शर्म नहीं आती, ना महरूमा में आ गई, बेपर्दा आ गई, चादर को फेंक के आ गई। उसने कहा यजीद कैसे नहीं आती, मैं तो पर्दे के पीछे नहीं थी, मैं तो अपने कमरे में थी कि एक मर्तबा मैंने बीबी फातिमा के रोने की आवाज और पुकार पुकार के कह रही थी अरे यहाँ क्या बैठी है, मेरी बेटी दरबार में आ गई, मेरी बेटी दरबार।